दिमाग सही कर दूंगा मैं तुम सबका। अब आवाज नहीं आनी चाहिए। मतलब प्यार की जबान समझ में नहीं आ रही। निकालो आवाज। बैठो मैं यहाँ। निकालो चलो। नहीं पढ़ा रहा मैं। निकालो आवाज। हद है। अपने घर वालों के सामने भी ऐसी ही आवाज निकालते हो और सबके सब मिले हुए हो, पता कौन आवाज निकाल रहा है, लेकिन नाम नहीं ले रहे हो। निकालो अब आवाज। तो यहां से आवाज आई है मुझे। ये जैद, खड़े हो जाओ। तुमने आवाज निकाली है ना? क्या हो गया सर? दिमाग तो ठीक है, मैंने नहीं निकाली। अपने मम्मा पापा के सामने भी ऐसी आवाज निकालते हो? खड़े हो जाओ सारे। सबको पनिशमेंट मिलेगी। खड़े हो जाओ। खान जॉयस्टिक लेके आओ जरा। एक की गलती की वजह से सबको पनिशमेंट मिलेगी। लेके आओ जरा स्टिक। बता तो मैं तुम सबको।